जय हिंद दोस्तों, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल बजरंग टॉक शॉप में। मैं हूं आपका दोस्त नरेंद्र। फ्रेंड्स, फिर से स्वागत है अपने नए वीडियो के साथ। टाटा टियागो का सेल्फ स्टार्ट प्रॉब्लम, कार स्टार्ट नहीं हो रही। इस गाड़ी में जैसे इग्निशन की ऑन करते हैं तो इंजन स्टार्ट नहीं हो रहा, सेल्फ स्टार्टर काम नहीं कर रहा। देखिए फ्रेंड्स, चाबी ऑन किया है हमने, इग्निशन की पे कोई हरकत नहीं है। इसका मतलब एक तो फ्यूज़ ख़राब हो सकती है या तो स्टार्टर रिले। तो हम दोनों चेक करेंगे, फ्यूज़ ख़राब है या रिले ख़राब है। तो सबसे पहले हमने फ्यूज़ को देखना फ्रेंड्स। टियागो गाड़ी का फ्यूज़ बॉक्स आगे बोनेट में राइट साइड कॉर्नर पे बैटरी के पास, फ्यूज़ बॉक्स को हम चेक करेंगे। दोस्तों, कार का इंजन स्टार्ट नहीं होने पर हम सबसे पहले फ्यूज़ बॉक्स चेक करते हैं। तो इसमें चाबी की वाली जो फ्यूज़ है सेल्फ स्टार्टर वाली, उसको हम निकालेंगे। देखिए यहाँ पे डायग्राम लिखा हुआ है, तो इसमें हमने इग्निशन की फ्यूज़ को चेक करना है। तो उनसे रिले लगे हुए हैं और ये फ्यूज़ है। इन सभी रिले में हमने स्टार्टर रिले का और स्टार्टर फ्यूज़ जो है उसको चेक करना है। तो यहाँ पे एक फ्यूज़ रिमूवल क्लैंप है, उसकी मदद से हम सेल्फ स्टार्ट की जो फ्यूज़ है उसको निकालेंगे, चेक करेंगे फ्रेंड्स। ये 2 नंबर वाली जो फ्यूज़ है फ्यूज़ रिमूवल क्लैंप की मदद से। ठीक है फ्रेंड्स, इस सेल्फ स्टार्ट की फ्यूज़ है। ये शॉर्ट हो गई है, फ्यूज़ बार बार शॉर्ट होती है, इसलिए गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। तो फ्यूज़ क्यों शॉर्ट हो रहा है? तो इसका मतलब सेल्फ स्टार्टर में खराबी हो सकती है। अगर स्टार्टर में वायरिंग कनेक्शन सही है, बैटरी सप्लाई वायर का पावर 12 वोल्ट सही है, लेकिन फ्यूज़ बार बार उड़ रही है, तो चेक करेंगे। अगर स्टार्टर का वायरिंग कनेक्शन सही है, पावर सप्लाई सही है, लेकिन सेल्फ स्टार्टर काम नहीं कर रहा, तो हमको सेल्फ स्टार्टर नीचे उतारना पड़ेगा और इसको खोलना पड़ेगा। इसमें शॉर्टेज चेक करेंगे। इसके लिए देखिए इंजन के नीचे की साइड में इस सेल्फ स्टार्टर असेंबली लगी हुई है। इसमें बैटरी का पावर सप्लाई वायर को निकालने से पहले बैटरी का एक टर्मिनल खोल देते हैं। तो हमने बैटरी का नेगेटिव वायर सेट किया हुआ है। वायर खोलने के बाद हमको स्टार्टर असेंबली खोलने के लिए देखिए गियर बॉक्स के साथ एक 12 नंबर स्पैनर की मदद से खोलने वाला बोल्ट है। एक बोल्ट ऊपर से रहता है और एक बोल्ट नीचे की तरफ से। फिर ऊपर वाला एक बोल्ट खोलने के बाद ये सेल्फ स्टार्टर असेंबली के नीचे साइड में यानी ऑयल सम की तरफ से एक बोल्ट खोलना है हमको। ये दोनों बोल्ट खोलने से, दोनों बोल्ट में से बैटरी की साइड में जो ऊपर से बोल्ट लगता है, इसकी साइज़ थोड़ी सी साइज़ में थोड़ा लंबा है ये बोल्ट, और नीचे वाला जो स्टार्टर असेंबली के पास जो बोल्ट लगा हुआ है उसकी साइज़ थोड़ी सी छोटी रहती है। तो ये दोनों बोल्ट खोलने के बाद सेल्फ स्टार्टर असेंबली को हम निकाल सकते हैं। सेल्फ स्टार्टर असेंबली को कम्प्लीटली बाहर निकाल दिया है। चलिए देखते हैं इसमें क्या शॉर्टेज है। सेल्फ स्टार्टर असेंबली खोलने के लिए सोलेनॉइड के साथ लगी हुई वायर को खोलेंगे।
इस नट को खोलने से वायर साइड हो जाएगी। ऊपर वाला इस सोलेनॉइड और ये स्टार्टर असेंबली के दोनों बोल्ट खोलेंगे। वायर को हमने साइड किया है। अब सोलेनॉइड खोलेंगे और स्टार्टर असेंबली खोल देंगे। इस सोलेनॉइड के दोनों स्टार एलएनपी वाले स्क्रू खोल देंगे। इसको हम चेक करेंगे सोलेनॉइड सही काम कर रहा है नहीं कर रहा। सोलेनॉइड प्लंजर निकालने के बाद स्टार्टर असेंबली के दोनों बोल्ट खोलेंगे। इस प्लेट को हटाने के बाद देखिए आर्मेचर के ऊपर की ये प्लेट हटाएंगे जिसमें ब्रश लगे हुए हैं, और ये सेल्फ स्टार्टर बॉडी को साइड करने के बाद बॉडी स्ट्रैप और ये आर्मेचर। कार्बन ब्रश प्लेट को हम चेक करेंगे और आर्मेचर को सीरीज लैम्प की मदद से, हमने सीरीज लैम्प से चेक किया आर्मेचर खराब था, इसलिए हम नया आर्मेचर फिट करेंगे, तब हमारा सेल्फ स्टार्टर काम करेगा। तो आर्मेचर शॉर्ट होने की वजह से बार बार फ्यूज शॉर्ट हो रही थी। अच्छी तरह से क्लीनिंग करेंगे और ये स्टील बॉल को प्लैनेटरी ग्रे के बीचों बीच फिट करना। स्टील बॉल को गियरों के बीच में रखते हुए आर्मेचर असेंबली को लगाएंगे। अच्छी तरह से सारे पार्ट्स क्लीनिंग करने के बाद फ्रंट बॉडी और वॉशर को फिट करेंगे। ये कवर है जो स्टार्टर असेंबली और सोलेनॉइड के बीच रहेगा। इसको फिटिंग करने के बाद स्टार्टर बॉडी को आर्मेचर के ऊपर फिट करेंगे। देखिए कट वाला ऐसा जो है वो रबर बूट के ऊपर आएगा, और ये जो कार्बन ब्रश प्लेट है इसको फिट करेंगे। कार्बन ब्रश इस प्लेट को आर्मेचर के ऊपर रखते हुए इस प्लेट को दो बोल्टों के साथ सेल्फ स्टार्टर असेंबली के टॉप में फिट कर देंगे। नया आर्मेचर फिट करने के बाद सेल्फ स्टार्टर असेंबली को हमने सारे बोल्टों को टाइट कर दिया है और असेंबली को हम जोड़ते हैं। दोनों बोल्ट में से बैटरी की साइड में जो ऊपर से बोल्ट लगता है इसकी साइज़ थोड़ी सी साइज़ में थोड़ा लंबा है ये बोल्ट, और नीचे वाला जो स्टार्टर असेंबली के पास जो बोल्ट लगा हुआ है इसकी साइज़ थोड़ी सी छोटी रहती है।